दोस्तों हम लोग का पास है बजाज कंपनी का 135 पल्सर, इसमें 4 वाल्व है। तो दोस्तों 135 मतलब 135 सीसी का पल्सर है, ठीक है ना। इसमें 4 वाल्व है, देखिए 2 2 4 वाल्व है, 4 वाल्व 4 वाल्व है। इसमें प्रॉब्लम हो गया दोस्तों, इंजन ऑयल नहीं रहने का कारण सीज हो गया, कनेक्टिंग सीज हो गया। देखिए दोस्तों, देख रहे हैं ना, पिस्टन यहाँ से गजल पिन का यहाँ से हिलना चाहिए, ठीक है ना, पूरा सीज हो गया, फिक्स हो गया। तो हम लोग तो उधर का गजल पिन का लॉक खोल दे, फिर हथौड़ा हमारे बहुत काम नहीं हो। तो इसका क्या करना है, हम लोग को पूरा इंजन उतारना पड़ेगा। पूरा इंजन खोलने के बाद केरांग को निकालना पड़ेगा, कनेक्टिंग हम लोग को न्यू लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों प्लस पिस्टन भी हम लोग को न्यू लगाना पड़ेगा। फिर उन्होंने बोला थोड़ा पिकअप भी कम था, पिकअप भी ज़्यादा होना चाहिए। तो इसका मतलब प्लस वाला डालना ही पड़ेगा दोस्त। जब फुल दे इंजन तो टाइमिंग चेन भी बदल देंगे, हालांकि खर्चा थोड़ा ज़्यादा होगा, मगर गाड़ी एक बार में क्लियर होगा। उनको हम बोले 5,000 का आसपास खर्चा होगा। तो आप देखते हैं, बोला पिकअप भी कम है, तो प्लस किसी लेके तो दोस्तों 6,000 का आसपास खर्चा होगा। दोस्तों ज़्यादा खर्चा नहीं, पार्ट लगाना पड़ेगा। 135 हम लोग का एरिया में पार्ट बहुत कम मिलता है दोस्तों। सिस्टम का कीमत करीब 9,000 रुपये लेगा। हम कोशिश करेंगे उषा का लगाने के लिए। पिस्टन, कनेक्टिंग, टाइमिंग चेन, ब्रेकिंग लगेगा, वर्सल लगेगा, इंजन ऑयल लगेगा और मोबाइल पंप मतलब इंजन ऑयल का जो पंप होता है दोस्तों, जो क्लच चेम्बर जो है ना, यहाँ पे रहता है। क्लच प्लेट निकालेंगे तब निकाल देगा। ये जो है इसको निकाल देंगे, देखो नहीं निकलता है, यहाँ पे ये निकालने का छोटा सा मोबाइल पंप होगा, मतलब ऑयल पंप। वो पंप अगर प्रॉब्लम होगा तो इंजन ऑयल सप्लाई ऊपर नहीं उठेगा, तो सीज तो होना ही है। तो करीब 200-300 इंजन ऑयल था, 300 का कारण सीज नहीं हुआ, मेरा माइंड में यही था। ऑयल पंप में प्रॉब्लम आ गया शायद। चलो कोई बात नहीं, वो तो हम लोग को सही करना ही पड़ेगा। फिर ऑयल फिल्टर भी हम लोग खोलेंगे, ऑयल फिल्टर तो नहीं लगेगा। और इंजन ऑयल पंप, ऑयल पंप मतलब मोबाइल पंप हम लोग न्यू डालना है। मोबाइल पंप तो हम डालेंगे, क्लच प्लेट, टाइमिंग, पिस्टन, कनेक्टिंग, ये सब डालना है। तो दोस्तों ये गाड़ी करीब 40,000 किलोमीटर चल चुका है। 38 से 40 मान चलिए। तो दोस्तों हम मेरा कहना है, यहाँ पे रिंग कंप्रेसर रिंग दोस्तों, ये हो गया कंप्रेसर रिंग, पूरा जल चुका है, जल गया, कलर दूसरा हो गया। मगर दोस्तों यहाँ पे उषा लिखा हुआ अभी भी है, ये हो गया जेन्युइन उषा। जो हम लोग जो लगाते ना वो भी ओरिजिनल उषा। ये हो गया दोस्तों गाड़ी का सच का उषा, वो दोबारा नहीं मिलेगा, मेरा गारंटी है। हम एकदम 90% गारंटी, ये उषा नहीं मिलेगा। ऐसा उषा अगर लगा देंगे ना 50,000, 60,000, 70,000 किलोमीटर चलेगा गाड़ी। तो हम लोग उषा लगाते 6 महीने बाद खुलते, उषा लेखा किधर भाग जाता है मालूम नहीं। कभी कभी हो जाता ना, इंजन का काम कर लेते, उसका प्रॉब्लम हो गया। तो हम कोशिश करते चलो उषा का पिस्टन लगा देखते, रिंग का हालत क्या है, खुल के देखते ऐसे ऑयल नहीं चढ़ता है, ऑयल चढ़ना बंद, मगर उषा देखते आधा जो लिखा है ना आधा गया, मतलब 6 महीना साल में खत्म। हमारी देखिए 7-8 साल का गाड़ी है, बिल्कुल टर्न से उषा लिखा मगर जल गया। इधर भी लिखा हुआ है अभी एक रिंग में, हम उधर भी देखे टॉप 1 टॉप 2 में लिखा है उषा। तो दोस्तों ओरिजिनल रिंग का यही मामला है, इसलिए 4 साल 5 साल चलता है दोस्तों। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो हम लोग बोरिंग करेंगे, फिर हेड का भाग लगाएंगे, क्लीनिंग करेंगे। तो दोस्तों फिटिंग करने का टाइम अगर टाइम मिलेगा तो अलग से वीडियो में खुलने के बाद बताएंगे क्या क्या चेंज करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों के पास। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों हम थोड़ा जूम करके दिखाते, ये देखिए पिस्टन, ठीक है ना, और इधर हिलना चाहिए दोस्तों, बिल्कुल नहीं हिलता है, सीज हो गया। इसलिए हम लोग को कनेक्टिंग बदलना पड़ेगा, पिस्टन भी बदलना पड़ेगा, भाल भी बदलना पड़ेगा। तो दोस्तों हम पहले बोले थे 5,000, आप देखते 5,000 से ऊपर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, जैसा बोलेगा ऐसा बोलेगा। कम रुपये बना दो तो दोस्तों क्लच प्लेट नहीं डालेंगे। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं और बताते क्या क्या हम लोग लगाएंगे इसमें।